हेलो गाइस, मेरा नाम है अश्विन और आज हमारे ब्लॉग में स्वागत है तुम्हारा। हम जा रहे हैं बारिश और वो मौसम देखने के लिए, नज़ारा देखने के लिए। कैसे है देख सकते हो गाइस, सब जगह पर पानी भर चुका है। अब हम रोड की साइड जाएंगे। इधर सब जगह पानी है। ये रोड है। देख सकते हो गाइस, इधर मौसम कैसा है। इधर का नज़ारा देख सकते हो और इधर का देख सकते हो। इस जगह पे पानी भरा हुआ है। ये देखो गाइस, ये रास्ता है। मिलेंगे अगले ब्लॉग में। नेक्स्ट बाय।